फ्रेंड्स, तो अब हम लोग जा रहे हैं पतंजलि का गोधन अर्क पीने के लिए। तो चलिए पीते हैं गोधन अर्क। बोलो तो कितना समय होता है कुछ होना है तो चलिए दोस्तों, अब पीते हैं अपना गोधन अर्क। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा थोड़ा सा पानी, लेकिन इतना हो गया है पीते हैं। थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन दोस्तों बहुत ही फायदेमंद है गौमूत्र। तो आप लोग पीजिए गौमूत्र, सेहत के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए थोड़ा सा इसमें पानी पियेंगे। पानी नहीं खाओ तो चलिए मिलते हैं दोस्तों।